जोन के बाहर मर जाते इससे अच्छा। हाँ भाई, तो बोल रहा ना, जोन के बाहर मर जाता इससे अच्छा। हाँ भाई, फालतू क्यों मारा। और रात को स्ट्रीम क्या है, ब्रूटल गेम प्ले। दिखा दूं क्या? I need a weapon. दिखाओ, चलो भाई, फुल ब्रूटल गेम प्ले। ऊपर मत कूदो, ऊपर मत कूदो, ऊपर बंदे। भाई भाई भाई, दो फ्लेयर। एनिमी क्या क्या किसका? मान। Awesome. Form up on me. Awesome. Help. कमिंग बेबी, कमिंग। Okay. Awesome. Excellent work. 3 किल्स फ्री का मिला है मेरे को इधर। Thank you. Awesome. मार देगा, और कोई है क्या तुम्हारे पास? और भैया बताओ। No. ऑलरेडी Okay. अपन जाएंगे पूछने अपार्टमेंट। कहाँ होते हैं अपार्टमेंट में? पूछेंगे ट्रेन पास किधर है? Danger up ahead! बंदे बंदे इधर, बंदे आ जाओ, आ जाओ। अरे स्नाइपर मारो उसको।
ये है अपार्टमेंट Danger up ahead. Marked a location. Enemies ahead. Help! Thank you. भाई ना उधर रोड से आएगा, क्रॉस करने तब बढ़ दूं मैं इनको। Danger up ahead. I got supplies. बस एक शॉट, एक शॉट, एक शॉट। Not like that, mother. Running here. Awesome. Wait, headshot कैसे नहीं? अरे भाई चुप। चलो मेरा हाथ में स्नाइपर अच्छे वो तो ग्लिच होते हैं। बस satisfaction. भाई चार्ट में क्या स्पैम होने का? स्नाइपर गॉड तो ज्यादा ही गोली है बे, एक ही गोली काफी है मेरे को। इस दो बंदे बचा, बस दो बंदे को स्नाइपर से मारने दो। कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए मेरे को, लड़की भी नहीं चाहिए, गर्लफ्रेंड भी नहीं चाहिए, सिंगल मरूंगा सलमान खान की तरह। बट इस बस लास्ट, बस एक एक बस। और
अरे यार मेरे को लगा उधर दिखा, माँ कसम मेरे को लगा इधर है, रुक दिखाऊंगा। मेरे को लगा इधर है, ये डेड बॉडी है क्या इसकी, मतलब नॉक वाले क्या, उड़ का तत्ता तत्ता पुत्ता पुत्ता कर दिया।